एक हरे भरे जंगल में एक प्यारा सा पैंथर रहता था। उसका नाम था पांडी। पांडी बहुत तेज नहीं, बहुत डरवना नहीं, बल्कि बहुत ही अच्छा और समझदार पैंथर था। पांडी को जंगल में अकेले घूमना बहुत पसंद था। कभी वो पेड़ों को गिनता, कभी तितलियों को देखता, तो कभी नदी के पास बैठकर पानी में अपना चेहरा देखता। तभी झाड़ियों के पीछे से आवाज आई। पांडी रुक गया और चारों तरफ देखने लगा। कौन है वहाँ? तभी एक छोटी सी क्यूट कैट बाहर आई। उसके बाल सफेद थे, आंखें बड़ी बड़ी थीं और चेहरा बहुत प्यारा था। हेलो पैंथर भैया। अरे, तुम कौन हो? मेरा नाम मिट्टू है। मैं जंगल में नई हूँ और मुझे रास्ता नहीं पता। कोई बात नहीं, पांडी मुस्कुराया। मैं तुम्हारा दोस्त बन सकता हूँ। मिट्टू खुश हो गई। पैंथर भैया, आप तो बहुत बड़े हो। बड़ा होना मतलब डरावना होना नहीं होता। थोड़ी देर बाद मिट्टू बोली, पैंथर भैया, एक रिक्वेस्ट करूं? हाँ हाँ, बोलो। मुझे अपनी पीठ पर बैठाकर पूरा जंगल घुमा दो प्लीज। पांडी पहले तो चौंका। अरे वाह, चलो बैठो, आज जंगल राइड फ्री है। पांडी धीरे से झुका। मिट्टू आराम से उसकी पीठ पर बैठ गई। रेडी। जैसे ही पांडी चलने लगा, वाह! कितना मजा आ रहा है। मिट्टू ने ताली बजाई। पैंथर भैया, ये जंगल तो बहुत सुंदर है। और वहाँ बंदर। दोनों जोर जोर से हंसने लगे। अचानक बारिश की हल्की बूंदें गिरने लगीं। ओह, बारिश! डरो मत, मैं हूं ना। पैंथर भैया, रेनबो। ये दोस्ती का रंग है। वो दोनों एक बड़े पेड़ के नीचे हो गए। बारिश थमते ही आसमान में रेनबो निकल आया। शाम हो गई। अब मुझे घर जाना चाहिए। पांडी ने उसे नीचे उतारा और कहा, आज बहुत मजा आया। पैंथर भैया, आप मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। पांडी मुस्कुराया। और तुम मेरी सबसे प्यारी फ्रेंड। बाय बाय। और उसी दिन से पांडी और मिट्टू हर दिन साथ में खेलते, घूमते और जंगल में खुशियां फैलाते। बच्चों, बड़ा या छोटा होना जरूरी नहीं, अच्छा और दयालु होना जरूरी है।